हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? बढ़िया। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। चलिए आज की टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारा है रेन। ये क्लास 1 का लेसन नंबर 3 है। ये पोएम है। इसमें क्या होता है, कुछ बच्चे होते हैं जो खेल रहे होते हैं ग्राउंड में और बारिश धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाती है। तो बच्चे बारिश से क्या प्रार्थना करते हैं, देखिए क्या प्रार्थना करते हैं, देखते हैं। रेन रेन गो अवे, बारिश बारिश दूर चली जाओ। कम अगेन अनदर डे, दोबारा आना। कम अगेन दोबारा आना। अनदर डे किसी दिन, किसी और दिन दोबारा आ जाना, आज तुम जाओ। लिटिल जॉनी छोटा जॉनी वांट्स टू प्ले, वांट्स माने चाहना, प्ले खेलना। लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले, छोटा जो जॉनी है, उन बच्चों में एक लड़का है छोटा, जो सबसे छोटा है, और वो कहते हैं बच्चे, जो ये जॉनी है ना, ये खेलना चाहता है, इसलिए तुम चली जाओ। रेन रेन गो अवे, हे बारिश तुम चली जाओ, तुम किसी और दिन आना और किसी दिन तुम बारिश करना। आगे है रेन रेन गो अवे, बारिश बारिश तुम चली जाओ। कम अगेन अनदर डे, फिर किसी दिन आना। ऑल द फ्रेंड्स, सभी दोस्त, वांट्स टू प्ले, खेलना चाहते हैं। सभी दोस्त क्या चाहते हैं? खेलना चाहते हैं। वांट माने चाहना, वांट्स टू प्ले खेलना चाहते हैं। रेन रेन गो अवे, बारिश बारिश तुम चली जाओ। इस प्रकार बच्चे जो हैं वो बारिश के आगे प्रार्थना करते हैं, हे बारिश तुम चली जाओ। छोटा जोनी है वो खेलना चाहता है और हम सभी दोस्त क्या हैं, हम खेलना चाहते हैं, इसलिए हे बारिश तुम चली जाओ, किसी और दिन आना। आशा करते हैं ये पोएम आपको समझ में आई होगी प्यारे बच्चों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसी के साथ टाटा बाय बाय।